केलेला आहे मराठीमध्ये प्लीज सांगाल नेमका कशा प्रकारे माझ्यासमोर जे अपात्रतेच्या याचिका पेंडिंग होत्या त्या आम्ही क्लोज फॉर ऑर्डर्स केल्या आणि त्या संदर्भातली ऑर्डर आज आम्ही प्रनाऊन्स केलेली आहे सुप्रीम कोर्टाने दिलेल्या कालमर्यादेत ही ऑर्डर आम्ही प्रनाऊन्स केलेली आहे ही ऑर्डर देत असताना संविधानात दिलेल्या तरतुदी सुप्रीम कोर्टाने दिलेल्या गाईडलाईन्स आणि डिस्कॉलिफेफिकेशन म्हणजेच अपात्रतेच्या संदर्भात जे, जे नियम आहेत त्या सगळ्यांच्या आधारावरती हा निर्णय दिला गेला आहे हा निर्णय अत्यंत सुस्पष्ट असा निर्णय आहे मी जे कारणं दिली आहेत या निर्णयात ती लिगली टेनेबल आहेत त्या संदर्भात सुस्पष्ट माहिती माझ्या निर्णयात दिलेली आहे जानना चाहिए अभी आपने बताया है कि ये निर्णय बहुत ही क्लियर और सुस्पष्ट निर्णय मैंने दिया हुआ है इस निर्णय की कॉपी पार्टी तक पहुंचाई गई है और इसमें कोई भी स्टैंड अनकॉन्स्टिट्यूशनल या आर्बिट्री नहीं है जो स्टैंड लिया गया है उसे जस्टिफाई किया गया है उसको रीजन किया गया है उसकी कारण बताए गए हैं और इसीलिए मैं समझता हूँ ऐसे और जस्टिफाइड निर्णय का और विश्लेषण करने की कोई जरूरत नहीं तो श्री दा दा है नहीं अभी अभी देखिए आदरणीय आदरणीय जितेंद्र अवार्ड जी संजय राउत जी और आदित्य ठाकरे जी जो कॉन्स्टिट्यूशनल एक्सपर्ट है ऐसे विद्वानों के टिप्पणी के ऊपर जवाब देने के लिए मैं बहुत ही अपने आप को सीमित समझता हूँ और इसलिए इतने महान व्यक्तियों के टिप्पणी के ऊपर मुझे कोई जवाब देना नहीं है। इस वर्डिक्ट इज अटेनेबल, सस्टेनेबल एंड जस्टिफाइड वर्डिक्ट। इट हैज बीन गिवन ऑन द बेसिस ऑफ द साउंड टेंट शेड्यूल बदल माहिती नहीं है। यानी पक्ता अशेष कई त्रि कमेंट्स करो शक्ति है, मेरिट वालता बोलूं शक्ति नहीं। त्यांनी सांगा ब डिसेंट आणि डिफेक्शनमधलं डिफरन्स काय असतो डिसेंट कशाला म्हणतात डिफेक्शन कशाला म्हणतात इंटर पार्टी डिस्प्यूट कशाला म्हणतात आणि व्हॉलेटरली गिव्हिंग अप ऑफ पार्टी मेंबरशिप कशाला म्हणतात या सगळ्या मेरिट्सवर बोलायचं नाही आणि केवळ धृतराष्ट्र किंवा के काळी पासणारा निर्णय त्यामुळे अशा टिप्पणींवरती मी आपल्याला ह्यापूर्वीच आप सांगितलं आहे की जितेंद्र जे असतील संजय राऊत जी असतील अथवा आदित्य ठाकरे जे असतील हे कॉन्स्टिट्युशनल एक्सपर्ट्स आहेत एवड विद्वान टिप्पणी मी स्वतः सीमित समझते महान व्यक्ति गोष्ठी वरती उत्तर देने देखिए मैंने आपसे अभी कहा है जो निर्णय मैंने दिया है वो टेंथ शेड्यूल में दिए हुए प्राविधानों के आधार पर दिया गया है सुप्रीम कोर्ट ने जो गाइडलाइंस दी थी जो डायरेक्टिव्स दिए थे उस आधार पर दिया गया निर्णय है और ये निर्णय संसदीय लोकशाही को और मजबूत करने का काम करेगा इस निर्णय में ये लैंडमार्क डिसीजन दिया गया है जिसमें इंटर पार्टी डिस्प्यूट पार्टी के अंतर्गत मतभेद और डिफेक्शन के बीच का फर्क समझाया गया है और ये कंप्लीटली टेनेबल और जस्टिफाइड है ज्यादा शेड्यूल टेन समझत नहीं वक्तव्य करना